भाई चालू कर दिया मैंने। भाई ये कुदरत का करिश्मा देखो, माँ काली माँ का मंदिर है और ये पत्थर पे चमत्कार है। तबले की आवाज, घंटी की। इधर आओ, इस साइड। ये चमत्कार है, ये और कोई नहीं है, माँ का चमत्कार। ये अहमदाबाद में महाकाली मंदिर है। कौन सी जगह है? कौन सी जगह पे? सावली प्रतापगढ़ इधर, सावली प्रतापगढ़ इधर। इधर इधर। ये गुजरात में, गुजरात में ये बनासकांठा जिला। ये चमत्कार है, अरे ये कभी देखा भी नहीं होगा। जय माँ काली माँ। बोल माँ अम्बे, जय माँ काली माँ। मैं बजाता हूँ, तुम इनके हाथ से देखो। रेडियो सेटिंग करो। ओहो, गुजरात में का चमत्कार, सही ये बात। माँ का चमत्कार है।